जीवन में कुछ भी भूल जाओ, पर शादी की सालगिरह व पत्नी का जन्म दिवस कभी भी मत भूलो। अगर भूल गए तो विवाह रूपी नैया डगमगाने लगेगी। प्रस्तुत है रचना शादी की सालगिरह। शादी की सालगिरह पर एक महिला ने मुझे दी बधाई। मैं बोला, व्यर्थ में बेरहम दिन की याद दिलाई। बधाई की पात्र तो वो है जिसने विजय श्री पाई, मेरे हिस्से में तो केवल हार आई। आते ही उसने मेरी हंसी पर लगा दिया ताला। तभी लिख डाली मैंने हाला। बस अपना तो तभी से है बुरा हाल, पर वो ठोकती है ताल। उसके बेलन ने उधेड़ दी जाने कहां कहां से खाल। अब वो तेरा समझ मुझे बेलती, हर समय बेलन से खेलती, और तुम दे रही हो मुझे शादी की सालगिरह की बधाई। खुशकी उड़ाते तुम्हें शर्म ना आई? पर हाँ, तुम भी तो एक महिला हो, उसी की तरफदारी करोगी। अब तक तो पिटा था बेलन से, अब शायद कढ़ाई में करोगी। पत्नी ने सुन ली मेरी ये बात तो बोली, अब मुझे तुम्हारे लिए एक स्पेशल बेलन मंगवाना पड़ेगा, जिससे तुम्हारे अंदर का कवि स्वयं ही मर जाएगा। तब तू ऐसे व्यंग्य रूपी बाण कभी नहीं छोड़ पाएगा। मैं बोला, अब छोड़ने को बचा ही क्या है। गुलाम की तरह हुक्म बजा रहा हूँ। हर साल की तरह इस साल भी शादी की सालगिरह मना रहा हूँ, और आगे भी मनाता रहूंगा। पिंजरे का पंछी हूँ, फड़फड़ाता रहूंगा। वो बोली, तुमने खुद ही मेरा किया था चुनाव, जब देखने आए थे मुझे गाँव। तुम्हारी पसंद का ही हूँ पिंजरा, और तुम इसके परिंदे, फिर क्यों ना हक होते हो शर्मिंदे। मैं बोला, उसी का तो फल भुगत रहा हूँ, देख लो। किसी स्वच्छंद बात का नहीं, पिंजरे का ही फल कुतर रहा हूँ। वो बोली, बहुत जल्दी गलती का हो गया एहसास। शाबाश मेरे पालतू पक्षी शाबाश। ये बाग नहीं पिंजरा है, चाहे जितना फड़फड़ा। अब तो इसी में बैठेगा, उड़ेगा और होगा खड़ा। महेंद्र खुश मेठी ने देखी ये व्यथा तो बोला, श्री कृष्ण ने उंगली पर उठाया गोवर्धन, और तूने नचाया मर्द। वहारी महिला, ये कैसा दे दिया दर्द, ये कैसा दे दिया दर्द। माना सदियों से तू पुरुषों का अत्याचार सहती आई है, पर तूने भी तो अपनी ताकत दिखाई है।